टंकी बना के रखे हैं। सो हे गाइज, नमस्कार, प्रणाम। कैसे हैं आप लोग? आशा करते हैं आप लोग अच्छे हो गए और मस्त हो गए। तो गाइज आज के प्रैंक में आप सभी को कुछ नहीं बोलने वाला हूँ। फिलहाल आप लोग जो है प्रैंक देखिए, बहुत मजा आएगा। और तो चलिए चलकर प्रैंक देखते हैं। खाना भी अच्छा बना। अच्छा, वो क्या हुआ? वो जो शादी में जाने के लिए तुम बोल रही थी 2 मंथ पहले, 2 मंथ बाद अभी क्या मई चल रहा है ना? अभी मई चल रहा है, जून जुलाई, मई जून जुलाई, मई तो चल ही रहा है। मई जून जुलाई यानी कि 2 महीना बाद। 2 महीना नहीं, 1 महीना बाद। 2 महीना आज मिला करके 3 महीना अभी तो स्टार्टिंग ही हुआ है। क्या करते रहते हैं? पैर नहीं दबाएंगे, पागल नहीं करना है। अरे कोई बात नहीं, दबा दो। गैस हो गया है। गैस हो गया है। ये सबको नहीं दबाते हैं यार, लगा के रख देते हैं। झूठ बोलोगी, महक रहा है। नहीं महक रहा है। क्या बोलोगे? खा लिए खाना तो गैस बना दिया। मेन बात है कि लेट से खाते हैं ना, गैस बना ही देता है। इधर से दबा दो। क्या कर रहे हैं? अरे गैस हो गया है, गैस हो गया है। ये सब आदत बहुत गंदा लगता है। पहली बात है कि दूर ना है, थोड़ा सा थोड़ी दूर है। बाप रे बाप, बख्तियारपुर जाना है। अरे यार, आपको समझ में नहीं आ रहा। बच्चा यहीं पे है, क्या कर रहे हैं आप सब? बच्चा है, दिमाग नहीं है। अरे गैस छूट रहा है तो। क्या छूट रहा है? बच्चा नहीं दिख रहा है आपको? बेटा, पॉटी की है क्या? पार्टी की है क्या बेटा तुम? क्या पेट पर लेटा है? अरे पेट पर लेटा है तो लगता है गैस निकल गया। हम नहीं करेंगे, हम नहीं दबाएंगे। इनको छोड़िए, इसको भी इंफेक्शन हो जाएगा। पागल की तरह करते रहते हैं। आते हैं तो बाथरूम से आते हैं। जा नहीं जा रहा है। बाथरूम से आते हैं। हम करे कि पीछे से मारे हमें। हम बोल रहे थे कि सवेरे हमको जल्दी नाश्ता दे दो यार, नाश्ता दे दो। गैस बहुत जबरदस्त गैस बना दिया पेट में। यार हम भी तो लेट से खाते थे, ऐसे तो कोई नहीं करता। अरे आज बहुत ज़्यादा बना दिया है। अच्छा, बाथरूम में मोबाइल लेके कब से आप जाने लगे हैं? बहुत दिन से जा रहे हैं बाथरूम में। हम तो कभी नहीं देखे हैं। और तो तुमको दिखा करके ले जाएंगे तो तुम गलत ना सोचोगे कि बाथरूम में मोबाइल किस लिए तो ले हम जाते अभी भी हैं। गलत है ना सोचेंगे? क्यों ले गए थे आप? अरे मोबाइल का काम होता है, इमरजेंसी कॉल आता है यार ऑफिस से, तो बात करेंगे यार ना। घर में भी बात हो सकता है। घर में हम रहेंगे बाथरूम में, घर में फोन आएगा तो तो तुम बात क्या होगा? करोगी। 2 मिनट नहीं उठा पाएगा तो क्या हो अरे जाएगा? छोड़ो, उस कोई बड़ा इशू नहीं है बेटी। हम कोई बड़ा इशू नहीं है, गिर जाएगा बाथरूम में ना तो समझ में आ जाएगा। अरे हम शुरू से ले करके जा रहे हैं, तुम कभी देखी नहीं हो लेकिन। छी, क्या कर रहे हैं आप? क्या कर रहे हैं? अरे बाथरूम जाते थे, क्या कर रहे हैं आप? जाके फिर से जाइए, फिर से होके आइए। सुनिए ना, जाइए पर बाथरूम जाइए, बाथरूम जाइए। अब अरे बाथरूम हो गए क्या थे अभी ना? आए बाथरूम में? अभी गए ना थे ना। कौन तू पोटी गैस छोड़ता है? बाथरूम हो क्या ना है? बाथरूम हो क्या सब है? पानी पिला हटो। पीजिएगा? पी लो, काहे के लिए ना? पेट सही हो जाएगा। ये पीने से गैस खत्म हो जाएगा। हाँ, ठीक हो जाता है। एक फूट के लिए। छी छी
बड़ा बड़ा तुमको महक रहा है, परियान बन गई हो। यही तो बाथरूम जाइए तो जाइए बाथरूम जाइए। अरे हो गया, हो कर क्या है ना बाथरूम तो ऐसे क्या कर रहे हैं आप? काची ऐसे कर रहा है? गैस नहीं होता है, तुमको नहीं होता है गैस? इतना गंदा कोई नहीं छोड़ता है, ऐसे कोई नहीं करता है। चलो ज्यादा नाती मत बनो, अपने छोड़ती हो, हमको बदनाम कर रही है। आज गैस हो गया तो बदनाम कर रही है। चलो आओ, इन्हें पैर पूरा दांत में कर लाऊंगा। हाँ ले दवाई जब तक नहीं जाइएगा बस दांत दो। नहीं दवाई ऐसे काहे कर रहे हैं आप यार? काहे कर रहे थे? काहे कर रहे हैं? परेशान कर रहे हैं? गजब बात करती है यार, पेट काट के हटा दे हैं। इन्हीं गैस हो गया। हम जान रहे थे सुबह में हमको लेट से तुम खाना दी हो ना, समझ गए थे कि आज खाली पेट रहेंगे। गैस ऐसे काची कर रहे परेशान करके रख रहे हैं। अरे तो मार रही काहे रहे हो रे? मार कहाँ रही है? तो वैसे काहे कर रहे हैं? उस समय से बोले तो समझ में नहीं आ रहा है आपको? मारो मत ना, ये सबके साथ होता है, हमारे सबके साथ साथ होता है, हर लोग के साथ नहीं होता है। चलो चलो रेडी हो, रेडी हो। रेडी हो पहले आप जाइए ना बाथरूम। रेडी हो, चलो मम्मी के पता नहीं यहाँ। क्या क्या खा के चलाते हैं। चलो मम्मी के यहाँ चलो। नहीं जाएंगे हम। मम्मी क्या जाएगा? ऐसे करिएगा तो सब क्या सोचेगा? आपका मजाक उड़ाएगा सब। हम आपके साथ नहीं जाएंगे, मेरा इंसल्ट हो जाएगा। और तो गैस हो गया है पेट में, तो हमारा क्या कौन सा गलती है इसमें? फिर आ रहा है। ले बाहर एकदम अथी करके रख दिए हैं। अच्छी हो गया है, बार बार बोल रही हो, दी हो ना, हो सकता है ठीक हो जाएगा। तो रेडी हो जा, चलो मम्मी के यहाँ। नहीं, हम आपके साथ नहीं जाएंगे। चलो नहीं जाएंगे हम आपके साथ। चलो घुमा। हम आपके साथ नहीं जाएंगे। छी फिर कर रहे हैं आप। क्या चाहती हो, क्या चाहती हो? हम चाहते हैं कि आप बाहर जाइए, कृपया करके बाहर जाइए। देखो झूठ मत बोलो, मैं हंसता तो नहीं। झूठ बोल रही हो ना? तो मैं कौन खुशबू देता है? खुशबू देता है, मैं हट नहीं रहा है, ज्यादा ना दिमाग में खराब करो। बदबू दे रहा है। चलिए निकलिए। बाबा शर्म नहीं आ रहा है? उधर बच्चा है, कुछ शर्म नहीं आ रहा है? चलिए जाइए। चल, हमको पता नहीं था कि इतना ज्यादा इतना गैस हो जाएगा तो हमको उठिए जल्दी। हमारे वाइफ हमको भगा देगी यार। कहाँ जा रहा? चलो मत रहो, चलो हम दोनों। सो गाइस गई है अभी, बाबू जो है पॉटी कर दी है, तो उसी को साफ करने के लिए गई है। बाकी वीडियो के साथ बने रहिएगा, और भी ज़्यादा मज़ा आएगा। तो चलिए। छी, पागल हो गया, पागल हो गया है। अरे तो गैस हो गया तो मार क्या रही हो रे? टंकी बना के रखे हैं, जेबो नहीं करेंगे हम। गैस हो गया तो मेरा कौन सा गलती है इसमें? गलती नहीं है, हर रास्ते ऐसे करते जाएंगे। पहले फोन दिखाइएगा, फोन पीछे क्या रखे? फोन दिखाइएगा पहले, फोन दिखाइए पहले। फोन क्या के देते? फोन दिखाइए, आपको फोन देखना है, फोन दिखाइए। फोन क्या के देते? फोन दिखाइए नहीं तो। देखना है फोन। अरे फोन फोन में कुछ नहीं है। जरा झूठ कम बोलिए, हम समझ गए। मोबाइल पीछे आप नहीं रखते, पीछे कहाँ रखते? फोन से पैसे कर देंगे। और अभी गैस हो गया। गैस हो गया है। क्या बना रहे चाची? सही सही बोलिए, सही बोलिए, सही सही बताइए। बताते हैं, मैं कैमरा लगा।
गाइज ये था हमारा आज का प्रैंक। फिलहाल बहुत मजा आया गाइज, बहुत मजा आया। मजा आया, आपको शर्म आ रहा है, आपको शर्म नाम तो अच्छी नहीं। अरे बाबा रे बाबा, बहुत गैस हो गया है। कितना कितना खुशबू लिए प्रीति तुम? ए प्रीति बहुत खुशबू ले रही थी। और गाइज आज अभी जाना है कहीं पे, जैसा कि आप सभी ने वीडियो में सुना कि कहाँ अभी हम लोग जा रहे हैं। तो फिलहाल आज जाने का प्लान जो है, प्रैंक से जो है जाने का प्लान भाई कैंसिल हो गया था। तो मुझे बहुत ज़्यादा कुछ खुशी मिल रहा था गाइज, लेकिन लास्ट ऑप्शन में अपन जो है पकड़ा गए। आज के वीडियो के लिए बस इतना ही। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। लाइक शेयर कमेंट करना मत भूलिएगा। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय एंड लव यू।